दोस्तों नमस्कार। कई बार आपकी कार में चलते चलते इस तरह की समस्या आ जाती है कि टायर अचानक फटफट फटफट की सी आवाज करता है और उसमें समझ में नहीं आता क्या हो गया। आपने पूरी कार चेक करवा ली, आपने मिस्त्री के पास भी ले गए, उसने भी चेक कर ली, आपके टायर को हिला के देख लिया, बेरिंग की भी आवाज नहीं है। तो इस तरह का कोई प्लग आ जाता है, यानी कि कोई कील हो, कोई स्क्रू हो, कोई नट हो, ये जो टोपी सी लग जाती है और ये ऐसे पैक हो जाता है, तो जो ये रोटेट करेगा ये टक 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 तो फटफट फटफट इस तरह की आवाज आएगी। तो आप ध्यान रखें, आप इसको पक्का चेक कर लें और दूसरी चीजों को करने से पहले। धन्यवाद।